अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ ए बॉय बैक अगेन विद न्यू वीडियो। तो आज का सीन ये है कि अभी मेरी जो हायाबुसा है हायाबुसा मतलब पाकिस्तान की नेशनल बाइक 70, ठीक है। तो जो है उसको ज़रा काम शाम था, उसका थोड़ा बहुत वो करवाने लेके जा रहा हूँ। तो जो है बस यही रिकॉर्ड करना था, अल्लाह आपका भला करे। तो बस अभी वाटर पम्प जा रहे हैं, तकरीबन 5:10 हो रहे हैं शाम के, ठीक है। 7 बजे तक रोज़ा अफ्तार है, हो सकता है रोज़ा अफ्तार बाहर हो सकता है, तब तक घर आ जाए। तो चलते हैं, देखते हैं, आप लोग को भी दिखाते हैं क्या सीन है क्या नहीं है। उसकी थोड़ी तबीयत ब्लड डाउन हुई है, बुखार वुखार हुआ है, ऑयल चेंज ट्यूनिंग वगैरह करनी है, उसके नट बोल्ट थोड़े टाइट होंगे। तो चलिए साथ चले, देखते हैं कि कैसा रहता है आज का सीन। मैकेनिक के पास जा रहे हैं, वाटर पम्प। टेक केयर टिल देन, वहीं पर मिलते हैं आप लोग से। पीस। ये हमारी हायाबुसा खुली है, फिर इसके बाद इसका काम वाम होगा। ये बंदा है जो मुझे पहचानने से इनकार कर रहा है अभी। ये हमारे वाटर पंप है, ठीक है। तो इसका यहाँ पे अच्छी गाड़ी है। हाँ, पूरी बाइकों की मार्केट है, आगे इसकी जो गाड़ियों की है। भाई सीन ये है कि हम जिनसे बाइक बनाते हैं ना, वो भाई साहब है नहीं, उनको 5-6 कॉलें कर करके थक गए। तो अभी ये है कि हम इन बाइक के पास आए हैं और हमारी बाइक खुली हुई है और 6:30 हो गए और रोज़ा अफ्तार होने वाला है, तो समझ सकते हो। अली भाई रोज़ा क्या सड़क पे करेंगे? नहीं करेंगे और क्या करेंगे, इन्हीं के साथ बैठेंगे। यही तो रोज़ा अफ्तार है। आज की अफ्तारी KFC नहीं होगी, आज की अफ्तारी मैकेनिकों के साथ। सबसे बेस्ट और वेरी बजट इकोनॉमिकल। चलो अजान हो रही है। बाइक वाइक हमने करवा दी थी सही, थोड़ा सा मसला आ रहा है, उसको जाके अभी दोबारा चेक कराएंगे अजान के बाद। कुछ खाते वाते हैं, ठीक है, फिर मिलते हैं कि क्या सीन है। हम यहाँ से अफ्तारी कर रहे हैं। सीन ये है कि भाई के पकौड़े बड़े मज़े हैं। चटनी भी लो ना। शैम्पू की बोतल है, देख के यूज़ कर, शैम्पू लिखा हुआ है। यार ये अंकल बड़े बेहतरीन है। अंकल ने हमसे पैसे भी नहीं लिए, फ्री में हमने अफ्तारी किया। अंकल को पैसे देने का बोला, अंकल मना कर दिया। अंकल का पैसे दिखाओ। ये अंकल बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अंकल ने आज अफ्तारी कराई हमें। तो जी फ्री की अफ्तारी फोड़ के हम दोबारा आ गए मैकेनिक के पास। इसको क्लच वगैरह की सेटिंग आउट है, किक विक मार रहे हैं, स्टार्ट नहीं हो रही। देखते हैं क्या सीन है। तो यही सीन चल रहा है अभी तो फिलहाल। मैकेनिक लोग अंदर बैठे अफ्तार कर रहे हैं। अफ्तार करेंगे तो फिर देखें क्या बनता है। सेटिंग वेटिंग सेट कराएं, फिर निकलने काफ़ी देर भी हो रही है घर जाने। A few moments later. तो जी बाइकों का काम कराने के बाद हम आ गए थे मुश्किल खान के पास, क्या अलासिफ पे आए हुए थे। आपको सीन्स चेक करा दें, ये चेक करें। फुल अलासिफ ऑथेंटिक अफगानी बॉडी विद माई बॉय। बस यही है, जल्दी से फिनिश करते हैं, फिर आप लोग से मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो जैसे कि मैं अभी उठ के आया था नीचे अपना अफ्तारी प्रिपेयर करने के लिए, तो उसके अंदर मैं चिकन और वो बनाता हूँ, क्या कहते हैं, लाल लूपिया, रेड बीन्स, किडनी बीन्स, ठीक है। तो वो मैंने निकाल के रख दिए फ्रीज़र से, फ्रीज़ हुए हुए थे। तो मैं रोज़ा जिस चीज़ से खोलता हूँ वो अभी मैं बना रहा हूँ डिटॉक्स वाटर। तो उसकी प्रिपरेशन मैं आपको दिखाता हूँ। ऑलमोस्ट मैंने सारी कर ही ली है, बस मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या चीज़ें डालता हूँ मैं उसको। और फिर उसको अभी इस टाइम 5 बज रहे हैं, तो 5 बजे मैं उसको बना के रख देता हूँ। फिर रोज़ा मैं उसी से खोलता हूँ और तकरीबन उसको मैं पीता रहता हूँ हर थोड़ी थोड़ी देर बाद। तो चलिए दिखाता हूँ आपको, देखो। तो इसके अंदर हमने थोड़ा सा क्यूकम्बर लिया, खीरा, आधा नींबू डालेंगे, और ये हैं पुदीने, मिंट लीव्स। सबसे पहले इसके अंदर डाल दें। ये है कि मेरे शेकर के अंदर आ जाएगा, तो इसको शेकर के अंदर डाल के छोड़ देंगे पानी के साथ। तो ये खीरा डाला हमने इसके अंदर अच्छे से, और
और ये जो नींबू है इसके अंदर स्क्वीज करा देंगे। इसके बाद ये जो छिलका है इसका ये इसी में ही डाल देंगे और फिर इसको हम बंद करेंगे। बहुत मुश्किल है हाथ से करना। इसको बंद किया फिर इसको इसके अंदर डाल दिया और इसके अंदर पानी भर के रख देंगे। तो इससे जो मैं हूँ अपना रोज़ा इफ्तार करता हूँ और नो कोल्ड ड्रिंक, नो सॉफ्ट ड्रिंक, नो जूसेस, नो रोल्स, नो कोई सारी चीज़ें बंद। तो चीनी जो है ना ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है। ये चीनी आप लोग भी कंज्यूम नहीं करो जितना हो सके। इससे रोज़ा खोलो बेस्ट है। फ़ौरन आपकी जो बॉडी है हाइड्रेट होगी, आपको फ्रेशनेस फील होगी। तो ये लाजमी आप लोग भी ट्राई करें और आप लोग भी पिएँ, ठीक है। आई डू रिकमेंड दिस। इसी से ही रोज़ा इफ्तार करें। सबसे पहले रूट जो पियो ना इसी का पियो, ठीक है। तो बस यही सीन था, ठीक है। इसके अंदर आप फ्रूट्स वगैरह भी ऐड कर सकते हो। मुझे ज़्यादा सही लगता है क्यूकम्बर वगैरह, तो मैं इसलिए ये ऐड करता हूँ। बाकी इंशाल्लाह इस ब्लॉग को यही एंड करते हैं। लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करते हैं चैनल को। टेक केयर टिल देन, पीस।